नमस्कार, मेरा नाम कौशिक है और मैं एक फीडबैक शेयर करना चाहूँगा जो कि मेरे लड़के का है, जिसकी उम्र 4.5 साल की है। 20 अक्टूबर 2022 से मैंने जय भगवान जी के यहाँ होम्योपैथिक की ट्रीटमेंट स्टार्ट की थी। जनरली मेरे लड़के को सर्दी, कफ, खांसी ज़्यादातर रहती थी और एक दो चीज़ों से डर लगता था, जैसे कि पानी में जाना, लिफ्ट में बैठना। लेकिन जब से दवाई स्टार्ट की है तब से एकदम काफ़ी रिकवरी अच्छी आई है। जनरली पहले तो उसका जो डर था पानी का, तो करीब करीब 10 से 12 दिन के बाद हम गए थे एक जगह समंदर में, द्वारिका। वहाँ पे मेरा लड़का खूब खेला, उसका डर एकदम मन से निकल गया और भरपूर में आनंद हुआ कि ये जय भगवान की जो दवाइयाँ थी वो एकदम काम कर गई है। और दूसरा था उसको एलर्जी, जैसे ही वो बाहर की चॉकलेट्स है, बिस्किट्स है, ठंडी कुछ चीज़ें खाना जैसे कि आइसक्रीम वगैरह, तो रात को उसकी ऐसी हालत हो जाती थी कि एकदम खांसी शुरू हो जाती थी, पूरी रात खांसता रहता था, एकदम लाल हो जाता था। लेकिन ये जो दवाइयाँ दी है जय भगवान ने, उससे एकदम उसका रिकवरी पीरियड मस्त आ गया है। ना ही कोई रात को खांसी आती है और ना ही कभी हमें पूरी रात जगना पड़ता है और बच्चा एकदम आराम करता है। थैंक्स टू होम्योपैथिक एंड मिस्टर जय भगवान स्पेशली, जिसने मेरे बच्चे की खास करके इतनी मस्त ट्रीटमेंट की है। और मैं लोगों को ये अभिप्राय देना चाहूँगा कि जिस लोगों को ऐसी कोई अपने बच्चे को या खुद को बीमारी है तो आप उसको प्रेफर कीजिए। थैंक यू। मेरा नाम कौशिक, मैं सानंद, गुजरात से हूँ।